दोस्तों, खर्राटे लेना सांस लेने में रुकावट की आवाज है, जिसे हम लोग नींद की पुअर क्वालिटी भी कहते हैं। इसमें सबसे अधिक समस्या साथ में सोने वाले पार्टनर्स को होती है या रूममेट को होती है। रात में सोते समय खर्राटे लेने से उनके नींद में परेशानी होती है, उनका नींद डिस्टर्ब होता है। दोस्तों, इससे बचने की होम्योपैथ की बेहतरीन दवा है, जिसका नाम है ओपियम 200। इस दवा की सोते समय 5 बूंद कम से कम 15 दिन तक लीजिए। दूसरी दवा है जिसका नाम है एंटी स्नोरिंग ड्रग। दवा की 15-15 बूंद आधा कप गुनगुने पानी में दिन में 3 बार 15 दिन तक लीजिए। फायदा होने पर इसको कंटिन्यू 15 दिन बढ़ा दीजिए, और जिससे आपकी समस्या खत्म हो जाएगी, खर्राटे की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, रूममेट के साथ आपका व्यवहार बढ़िया हो जाएगा। थैंक यू।